सो टुडे वी विल सी चैप्टर 12th. नेम ऑफ दैट चैप्टर इज इलेक्ट्रिसिटी. सो इलेक्ट्रिसिटी इज वेरी इंपॉर्टेंट इन आवर मॉडर्न सोसाइटी. सो इन आवर होम्स, स्कूल्स, हॉस्पिटल्स, इंडस्ट्री, ऑल आर वर्किंग ऑन इलेक्ट्रिसिटी. सो टुडे वी विल सी वॉट इज इलेक्ट्रिसिटी, विच आर द यूनिट्स ऑफ इलेक्ट्रिसिटी, होम्स लॉ. सो फर्स्ट पॉइंट इज इलेक्ट्रिक करंट एंड सर्किट. सो वॉट इज इलेक्ट्रिक करंट? सो वी कैन सी रिवर्स. इन रिवर ऑल्सो दिस वॉटर करंट विल फ्लो. Sometimes we see that some electric wires are broken into water, and from water that current is flowing. So what is actually current? That is electric charge that is flowing from the conductor, and water is a good conductor of electricity. Yes or no? Yes. Also, that current is flowing from metallic wires. So metallic wire also a good conductor of electricity. Then where we can see current, we are using torch. So in torch there are cells. So what is cell? That we can call it as a battery. If two, three cells are together, then that forms the battery. So when we switch on that battery, that charges are flowing through the wires and that torch bulb will be glow. Switch on, off buttons are there. So using that, we can see light. So why that bulb will be on? Because from battery that current will flow and that becomes on. There is a link between the cell and the bulb. Then what is electric circuit? So electric circuit is the connection from the battery to the bulb. So it is called as electric circuit. So if that circuit is broken anywhere, then what will happen? That bulb will be off. जो switch होता है, जब हम वो press करते हैं तो क्या होता है? वो circuit ब्रोकन हो जाता है, उनका कनेक्शन लूज होता है, तो बल्ब ऑफ हो जाता है. जब हम ऑन करते हैं तो क्या होता है? वो बल्ब ग्लो हो जाता है, और ऑफ करते हैं तो वो बंद हो जाता है. यस यस. देन व्हाट इज एक्चुअली इलेक्ट्रिक करंट? हाउ वी कैन एक्सप्रेस दैट? सो द डेफिनेशन ऑफ इलेक्ट्रिक करंट इज अमाउंट ऑफ चार्ज flowing through particular area in unit time. So this is the definition, or in simple word we can say the rate of flow of electric charges is called as electric current. कि कितना charge flow होता है तो उसको हम कहते हैं electric current. So कहाँ से flow होता है? Through metallic wires. और क्या फ्लो होता है इलेक्ट्रिक करंट, मतलब क्या फ्लो होता है? जो इलेक्ट्रॉन्स होते हैं वो फ्लो होते हैं. सो उसको कहते हैं चार्ज. देन जो इलेक्ट्रिक करंट है वो कौन से डायरेक्शन में फ्लो होता है? व्हाट इज द डायरेक्शन? सो that direction of flowing of that current is flow of white positive charges. The direction of flow of positive charges, so that is called as the direction of electric current. Then what is the direction of flowing of electric current? Ki electric current ki flowing ki direction जो करंट के डायरेक्शन से अपोजिट होती है वो नेगेटिव चार्जेस होते हैं.
Then there is formula. Using that we can find the current. So what is the formula? Here I have highlighted I is equal to Q by T. तो यहाँ Q क्या है? Q is the net charge. कि कितना charge है उसमें, electric charge है. Then T क्या है? Time. और I क्या है? Current. ये समझ में आया formula? हाँ. तो उसमें कुछ हमको examples है वो सॉल्व, जो एग्जांपल्स है वो समझने हैं उसके बाद में. देन नेक्स्ट उसका यूनिट क्या है इलेक्ट्रिक चार्ज का? सो इलेक्ट्रिक चार्ज का यूनिट है कोलम. सो दैट इज सिंबल इज सी, कैपिटल सी. देन वन कोलम मीन्स हाउ मेनी इलेक्ट्रॉन्स? सो वन कोलम इज इक्वल टू 6 × 10⁻¹⁸ इलेक्ट्रॉन्स. Then unit of electric current, so that unit of electric current is ampere, so symbol is capital A. So that is, this is developed by the scientist Andre Marie, and that their names has taken as ampere, Andre Marie ampere. So that surname has taken as a unit. Then 1 ampere is equal to how much? So what is 1 ampere? So 1 ampere is equal to flow of 1 coulomb charge per second. कि जब 1 coulomb charge है वो flow होता है per second में, तो हम उसे कहते हैं 1 ampere. So it is represented as 1 ampere is equal to 1 coulomb divided by 1 second. Then ampere का एक छोटा दूसरा भी unit है. So the name of that unit is milliampere. So how we can convert? So milliampere is equal to 10⁻³ ampere. Uska chota unit bhi hai microampere. So 1 microampere matlab 10⁻⁶ ampere. So ye conversion formula humko dhyan mein rakhna padega. So jab humko current एम्पियर में दिया हुआ होता है तो वी कैन कन्वर्ट दैट इनटू मिली एम्पियर, और मिली एम्पियर में दिया होता है तो हम एम्पियर में भी कन्वर्ट कर सकते हैं. देन हाउ टू मेजर दैट करंट? हम मेजर कैसे करेंगे? सो उसके लिए एक एपरेटस है एमीटर. सो यूजिंग दैट वी कैन मेजर द इलेक्ट्रिक करंट फ्लोइंग थ्रू द सर्किट. सो यू कैन सी हेयर एमीटर. आर यू गेटिंग दिस? Yes. So using that we can measure the current flowing through that. Also there are switches, plug keys are there. So that is denoted by the capital K. That is the switch we can make on or off. Then bulb is connected, ammeter is connected. So this is the circuit. Then see that how that current is flowing. Current is flowing from positive direction to the negative direction. इधर एरो दिखाया है, ये समझ में आ गया? हाँ. एक कैपिटल आई है वो जो पॉजिटिव बैटरी है उससे निकलता है और नेगेटिव की तरफ जाता है. देन देयर इज वन एग्जांपल हाउ वी कैन कैलकुलेट इलेक्ट्रिक चार्ज. सो व्हाट दे हैव गिवन कि करंट दिया है 0.5 एम्पियर. देन क्या दिया है? कितने टाइम के लिए फ्लो हो रहा है? 10 मिनट्स के लिए. तो उन्होंने पूछा है कि इलेक्ट्रिक चार्ज कितना है उस सर्किट में. तो इलेक्ट्रिक चार्ज मीन्स व्हाट? क्यू. सो वी नो दैट ऑलरेडी फॉर्मूला आई इज इक्वल टू क्यू डिवाइडेड बाई टी. तो उसका ही हम ऐसा फॉर्मूला रिवाइज कर सकते हैं, जो टी है उधर वो करंट के साइड में आएगा तो क्या बनेगा? क्यू इज इक्वल टू आई टी. तो और क्या क्या दिया है हमको? आय है 0.5 एम्पियर. देन टाइम है मिनट्स में, बट फॉर दिस फॉर्मूला वी वांट टाइम इन सेकेंड, बिकॉज हमको कूलम चाहिए ना. तो कूलम का क्या देखा हमने? यहाँ कूलम देखा तो वो पर सेकेंड बोला है ना उन्होंने.
कोलम. सो दैट इज चार्ज फ्लोइंग पर सेकेंड. सो वी हैव टू कन्वर्ट दैट इन टू द सो 10 मिनट्स इज इक्वल टू हाउ मेनी सेकेंड्स. वन मिनट इज इक्वल टू 60 सेकेंड. देन 10 मिनट्स इज इक्वल टू कितने होंगे? 60. बट अभी 10 मिनट्स का है ना, तो कितना होगा? 600 सेकेंड्स. देन वी पुट दैट वैल्यूज इन द फॉर्मूला. आई इज इक्वल टू 0.5 एम्पियर एंड सेकेंड्स आर 600 सेकेंड. सो व्हेन वी डू मल्टीप्लीकेशन इट बिकम हाफ ऑफ 600, दैट इज 300 कूलम. सो इन दिस वे वी कैन फाइंड आउट द चार्ज. ये सब समझ में आ गया? हाँ. तो अभी वो करंट निकालने को पूछेंगे, व्हाट इज द आई, एंड दे विल गिव द इलेक्ट्रिक चार्ज क्यू एंड टाइम टी. सो वी कैन फाइंड आउट द करंट आल्सो. यस और नो? यस. Then they have given small questions, 3 questions they have given, very short questions. So what is the unit of the current? Current ka unit kya hai? Ampere, milliampere, microampere. So these are the unit of current. Then they have used that calculation, how 1 coulomb is equal to, that we have seen, that conversion. 1 coulomb is equal to 6 into 10 raised to 18 electrons. So they have asked this, 1 coulomb is how many electrons. Then, next point. Electric potential or potential difference. So already we have seen what is charge. So charge do not flow in copper wire by themselves. जो charge है वो अपने आप से flow नहीं होता. तो उसके लिए क्या चाहिए? Potential difference चाहिए. So what is potential difference? So that we will see. See here, they have given the experiment. एक experiment बोला है कि क्या किया है उस experiment में? Tank of water लिया है, एक water का टंकी है और वो higher level पे ऊपर रखी है और उसमें एक ट्यूब है. So क्या होगा दूसरे एंड में? क्या होगा जब उसका हम कॉक ओपन करते हैं टंकी का, तो क्या होगा उसमें? जो पाइप डाल के वाटर फ्लो आउट होगा. यस, वाटर फ्लोज आउट होगा ट्यूब से. क्योंकि क्यों? क्योंकि उसमें लेवल डिफरेंस है. टंकी ऊपर है और वाटर का पाइप हम नीचे डाला है, तो वो पानी नीचे आ जाएगा क्योंकि वहां ग्रेविटी है, ग्रेविटी की वजह से. सो सेम फॉर द चार्जेस आल्सो, मेटालिक चार्जेस, कि बैटरी में एक पॉजिटिव होता है एक नेगेटिव होता है, तो उसमें जो इलेक्ट्रॉन्स है वो मूव होते हैं, तो उसको हम कहते हैं पोटेंशियल डिफरेंस. ये समझ में आ गया पोटेंशियल डिफरेंस? हाँ. Then next, how we can find out that potential difference? So for that there is formula, V is equal to W by Q. So what is W here? So W is the work done and Q is the charge. In last example we have seen electric charge.
then what is the unit of the potential difference? So we can call it as a voltage, V. So its unit is volt. कि हमारे घर में भी जो इलेक्ट्रिसिटी आती है वो हम ऐसे नहीं कहते कि हमारे घर में कितनी एम्पियर इलेक्ट्रिसिटी है, हम क्या कहते हैं कि 230 वोल्ट इलेक्ट्रिसिटी है. सो दिस वोल्टा साइंटिस्ट फिजिसिस्ट हैज डेवलप दिस, व्हाट इज द यूनिट. सो दैट्स वे फ्रॉम वोल्टा दैट वोल्ट इज द यूनिट एज सजेस्टेड. So what is 1 volt? So 1 volt is equal to 1 joule per coulomb. So that we can write like this also. Coulomb है जो नीचे है वो ऊपर आके क्या होगा, inverse होगा, coulomb inverse. So this is the unit of volt. कि हम उसको 1 होल्ट भी कह सकते हैं या 1 जूल पर कोलम भी कह सकते हैं. समझ में आ रहा है? हाँ. देन अभी ये जो पोटेंशियल डिफरेंस है वो हम मेजर कैसे करेंगे? सो उसके लिए एक इंस्ट्रूमेंट है, उसको कहते हैं वोल्टामीटर. यूजिंग दैट वी कैन फाइंड आउट व्हाट इज द पोटेंशियल डिफरेंस इन द सर्किट. और वो कैसे कनेक्ट करते हैं, हम पैरेलल में कनेक्ट करते हैं. सो देयर आर टू टाइप्स ऑफ कनेक्शन, सीरीज कनेक्शन एंड पैरेलल कनेक्शन. सो दिस वोल्टामीटर वी आर कनेक्टिंग इन पैरेलल, और जो एमीटर है वो सीरीज में कनेक्ट करते हैं. सो सी दैट एग्जांपल. नाउ वी हैव टू फाइंड आउट द वर्क डन. सो दे हैव आस्क्ड व्हाट इज द वर्क डन इफ charge of 2 coulomb is passed in the circuit with potential difference of 12 volt. कि एक सर्किट में 12 volt की बैटरी लगाई है और उसमें 2 coulomb का चार्ज बह रहा है, तो वर्क डन कितना होगा? So same that formula we have seen, volt is equal to work done डिवाइडेड बाई चार्ज. सो उसको हम ऐसे बना सकते हैं कि वर्क डन इज इक्वल टू वोल्ट इन टू चार्ज. सो दैट पोटेंशियल डिफरेंस इज 12 वोल्ट एंड चार्ज इज 2 कोलम. देन सिंपल मल्टीप्लीकेशन, सो इट विल बिकम 24 जूल्स, जे फॉर जूल. सो ये समझ में आ गया? हाँ. Then circuit diagram. So for circuit diagram we use different symbols, so that we will see that table ki there are some conventional symbols are there. So jab humko electric cell dikhana ho to hum aise draw karte hain, plus minus. Plus ki line badi hoti hai aur minus ki line choti hoti hai. Then battery. So battery is the combination of cells, plus minus, that is connected in series and that becomes a battery. हमने घर में भी देखा, जब हमारे पास टॉर्च होती है तो उसमें हम 2-3 सेल लगाते हैं तो उसका बैटरी बन जाता है. Then next, switch और plug की. तो जब वो open है, on है तो ऐसे दिखाते हैं, और जब वो close है मतलब वो ऐसे दिखाते हैं. देन वायर जॉइंट्स. सो इफ देयर अ कनेक्शन सो वी कैन कनेक्ट लाइक दिस. देन जब कनेक्शन नहीं होते, क्रॉसिंग नहीं होती, तो ऐसे ऊपर से दिखाते हैं. देन इलेक्ट्रिक बल्ब वी कैन शो लाइक दिस. देयर आर टू सिंबल्स, डायरेक्टली वी कैन ड्रॉ दैट बल्ब और शेप लाइक दिस EM. देन रेजिस्टेंस. When we have to show resistance in the circuit, we can show this zigzag lines. Then, if that resistor is constant, 8th one, 9th one, if we have to change that resistor, at some time that resistor is different, at another point that resistor is different,
then we can show resistance like this. Then if we have to connect ammeter, then for ammeter we can show like this circle, and in that we write A for ammeter. In voltmeter, instead of A we use V. So ye samajh mein aa gaya how we can draw different components in electric circuit. Then there is one law, that is name of law is Ohm's law. So this is the formula of Ohm's law, that is potential difference is directly proportional to the current. Then we can like this, ki V divided by I is equal to constant. So we can consider this constant as R. So it will become V is equal to IR. And what is R? R is the constant of metallic wires at the given temperature. Or this R is also called as resistance. So ye formula samajh mein aaya? Then sometimes that definition of Ohm's law will be asked, so you have to remember this definition. The potential difference V, potential difference hum V se dikhate hai, across the given metallic wire is directly proportional to the current flowing through it. कि जो पोटेंशियल डिफरेंस है वो डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है करंट के. देन दिस यूनिट ऑफ दिस इज ओहम. सो दिस इज रिप्रेजेंटेड इन द ग्रीक लेटर लाइक दिस. सो फ्रॉम ओहम्स लॉ रेजिस्टेंस इज इक्वल टू वी डिवाइडेड बाय R, I. So 1 ohm is equal to 1 volt divided by 1 ampere. So this is the unit of resistance. So in circuit we can say there are 3 ohm resistance, 5 ohm resistance, like that. So 1 ohm is equal to 1 volt divided by 1 ampere. Then there are some factors, that is on which resistance is depend. So we will see that factors, which are the factors on that resistance is depend. So there are 3 major factors on resistance is depend. So first is the length, on the length of the wire. Second, the area of cross section. And third is the nature of its material. So are you getting this? So this is the important factor on which resistance of that conductor is depend. Yes, ये समझ में आ गया? हाँ. Then उन्होंने क्या बोला है कि रेजिस्टेंस डायरेक्टली प्रोपोर्शनल टू लेंथ है, उसकी लेंथ है उस पर भी डिपेंड है, और वो इनवर्सली प्रोपोर्शनल है उसके जो क्रॉस सेक्शन एरिया है उस पर. तो उसको हम कंबाइन करके ऐसे भी बोल सकते हैं कि रेजिस्टेंस इज proportional to length divided by A. तो जो
प्रोपोर्शन है उसको हमको फॉर्मूला बनाने के लिए कुछ कांस्टेंट चाहिए. सो हम वी कैन राइट दैट रेजिस्टेंस इज इक्वल टू रो इनटू लेंथ डिवाइडेड बाय एरिया. तो वो रो क्या है? सो रो इज द रेजिस्टिविटी ऑफ सर्किट. रो को बोलते हैं रेजिस्टिविटी, क्योंकि वो कंडक्टर को तो करंट उसमें पोटेंशियल बहना चाहिए, बट क्या करते हैं, देर आर सम फैक्टर्स उसके वजह से वो बहने के लिए रेजिस्ट होता है. तो हमने देखा कि रेजिस्टेंस का एसआई यूनिट क्या था, ओहम था. देन व्हाट इज द एसआई यूनिट ऑफ रेजिस्टिविटी, दैट इज ओहम मीटर. कि रेजिस्टेंस का ओहम और लेंथ का मीटर वो ऐड हो गया. देन सो इन दिस टेबल दे हैव गिवन द मटेरियल एंड इट्स रेजिस्टिविटी, कि कितनी रेजिस्टिविटी है. तो जो कंडक्टर है उसकी रेजिस्टिविटी बहुत कम है. सो यू कैन सी दैट सिल्वर 1.6 × 10⁸, सो लाइक दैट. कंडक्टर हैविंग वेरी लो रेजिस्टिविटी, मतलब क्या, उससे जो इलेक्ट्रिक करंट है वो ज़्यादा बहता है. देट आर गुड कंडक्टर्स. देन एलॉयज, एलॉयज मतलब वॉट, कि जो वायर के ऊपर जो कवरिंग होता है तो उससे करंट बहता नहीं, दे आर बैड कंडक्टर्स. सो उसकी रेजिस्टिविटी ज़्यादा है. सो यू कैन सी हेयर रेजिस्टिविटी इज वेरी हाई, और उससे ज़्यादा रेजिस्टिविटी इंसुलेटर्स की है, कि वायर के ऊपर हार्ड रबर रहते हैं, पेपर जो है उनसे इलेक्ट्रिसिटी बहती ही नहीं, बैड कंडक्टर ऑफ इलेक्ट्रिसिटी. सो दीज आर द इंसुलेटर्स. सो ये समझ में आ गया कि जब इलेक्ट्रिक रेजिस्टिविटी ज़्यादा है तो बैड कंडक्टर्स, एंड कम है तो गुड कंडक्टर्स. Then see this example. तो यहां क्या पूछा है कि कितना करंट बहेगा, कब, जब उसमें पोटेंशियल डिफरेंस है 220 वोल्ट का एंड रेजिस्टेंस है 1200 ओहम का. सो द फर्स्ट वी विल कैलकुलेट दैट करंट. सो कौन सा फॉर्मूला यूज होगा? द फॉर्मूला यूज होगा ओहम्स लॉ का. वी इज इक्वल टू आई आर, तो उसको हम ऐसे भी बना सकते हैं, आई इज इक्वल टू वी डिवाइडेड बाय आर. तो वी कितना है यहाँ? वी है 220 वोल्ट और रेजिस्टेंस कितना है? आर 1200. सो व्हेन वी डिवाइड दैट वी आर गेटिंग करंट एज 0.18 एम्पियर. यस और नो? यस. देन सेकेंड पार्ट, व्हाट दे हैव आस्क, कि करंट कितना बहेगा और दैट वोल्टेज इज सेम 220 वोल्ट बट रेजिस्टेंस अब कम किया है 100. तो सेम, सिर्फ 1200 की जगह 100 यूज करेंगे इधर, और वो डिवीजन होगा और कितना आएगा करंट? 2.2 एम्पियर. ये समझ में आया? वेरी सिंपल एग्जांपल्स दे हैव गिवन. जस्ट रिमेम्बर द फॉर्मूला ऑफ ओहम्स लॉ, वी इज इक्वल टू आई आर. देन आई बिकम्स आई इज इक्वल टू वी डिवाइडेड बाय आर. देन नेक्स्ट एग्जांपल, सो इन दिस what they have given, potential difference 60 volt, current दिया है 4 ampere का. Then what they have asked, what current will the heater draw if the potential difference is increased to 120 volt. तो पहले क्या करना होगा हमको, पहले दिया है होल्ट और करंट दिया है, तो पहले हमको रेजिस्टेंस
पता करना होगा कितना रेजिस्टेंस है उस सर्किट का. सो सेम ओम्स लॉ, वी इज इक्वल टू आई आर, तो उसको ऐसे भी लिख सकते हैं, रेजिस्टेंस इज इक्वल टू वी डिवाइडेड बाय आई. तो वी है 60 वोल्ट और आई है 4 एम्पियर, तो 60 डिवाइड बाय 4 ये हो गया 15 ओहम. तो ये समझ में आ गया 50 ओहम कैसे आया रेजिस्टेंस. हाँ. तो अभी दूसरा एक उन्होंने सिचुएशन दिया है, उसमें उसका जो पोटेंशियल डिफरेंस है वो 120 कर दिया और उसको उस सर्किट में कितना करंट बहेगा वो बोला है. तो अभी V की जगह जो 60 था अभी वो 120 हो गया और रेजिस्टेंस हमने अभी निकाला 50. सो I इज इक्वल टू V डिवाइडेड बाय R. सो उसका डिवीजन कर दिया. सो 15 एट जा 120. सो करंट आया 8 एम्पियर. ये भी समझ में आया नहीं? हाँ. 8 एम्पियर. सो दिस इज डिपेंड ऑन द ओहम्स लॉ. अभी ये रेजिस्टिविटी का फॉर्मूला है. रेजिस्टिविटी, तो रेजिस्टिविटी का फॉर्मूला क्या है? रो इज इक्वल टू आर ए डिवाइडेड बाय एल. तो इस एग्जांपल में क्या करना है, उसमें बोला है कि जो वायर की लेंथ है 1 मीटर है और उसका रेजिस्टेंस है 26 ओहम एट 20 डिग्री सेल्सियस. इफ द डायमीटर ऑफ दैट वायर इज 0.3 mm, देन व्हाट विल बी द रेजिस्टिविटी. तो हमें पहले क्या क्या दिया है वो लिखना पड़ेगा. क्या दिया है? पहले तो रेजिस्टेंस दिया है R 26, डायमीटर दिया है 0.33 mm, बट इधर लेंथ तो मीटर में दिया है तो उसको भी मीटर में कन्वर्ट करना होगा. सो मीटर में आया इसका, पहले सेंटीमीटर में कन्वर्ट करेंगे तो 0.3 mm मतलब कितना होगा? 0.3 मतलब कितना होगा mm, तो सेंटीमीटर में करेंगे तो और 10 से डिवाइड करना होगा मतलब 0.03, और उसको फिर मीटर में कन्वर्ट करेंगे तो ये हो जाएगा 3×10⁻⁴ मीटर. ये समझ में आया कन्वर्जन का? हाँ. देन जो भी दिया है उस फॉर्मूले में ऐड करेंगे कि रेजिस्टेंस है 26, देन ए क्रॉस सेक्शनल एरिया है 1 मीटर एंड लेंथ है 0.3. तो उसका जब डिवीजन कर दिया तो आंसर आया 1×1.84×10⁻⁶ और रेजिस्टिविटी का यूनिट है ओहम मीटर. सो दिस इज द आंसर. एनी डाउट इन दिस? नो. सो नाउ वैसे ही सेकंड एग्जांपल दिया है, तो इसमें क्या दिया है कि रेजिस्टेंस है 4 ओहम दिया है, देन क्या क्या दिया है इसमें, इसमें सिर्फ रेजिस्टेंस दिया है और लेंथ कितना बोला है L एंड क्रॉस सेक्शनल एरिया इज A, देन व्हाट वुड बी द रेजिस्टेंस ऑफ अनदर वायर ऑफ सेम मटेरियल हैविंग लेंथ, अभी लेंथ हाफ कर दी सेकंड सिचुएशन में और क्रॉस सेक्शनल एरिया डबल कर दिया. तो हम दो सिचुएशन का फॉर्मूला निकालेंगे. पहले फर्स्ट वायर को, फर्स्ट वायर को क्या होगा, R1 इज इक्वल टू रो इंटू लेंथ डिवाइडेड बाय A. तो इधर कितना है रेजिस्टेंस? 4 ओहम है. अभी सेकंड वायर का, तो सेकंड वायर का रेजिस्टेंस निकालना है तो उसका फॉर्मूला क्या बन जाएगा, रो, अभी लेंथ कितना का किया है, हाफ किया है L डिवाइडेड बाय 2 और क्रॉस सेक्शनल एरिया बढ़ाया है A इज इक्वल टू 2A, तो फॉर्मूले में ऐड कर दिया. तो
ये जो डिवाइडेड बाय टू है वो नीचे आएगा, वो बनेगा फोर बनेगा, और आगे का रो एंड एल डिवाइडेड बाय ए वैसा ही। और रो एल डिवाइडेड बाय ए क्या है, हमारा पहला फॉर्मूला है आर वन का, तो उधर हम आर वन सब्स्टिट्यूट करेंगे इस रो एल डिवाइडेड बाय ए, तो ये सेकंड फॉर्मूला क्या बन जाएगा, आर टू इज इक्वल टू 1/4 इंटू आर वन। तो आर वन का कितना है गिवन दिया है उन्होंने ओम, कितना है आर वन, तो आर वन इज इक्वल टू 4, तो वो पुट कर दिया तो क्या होगा 4 × 4, 4 × 1 = 4 हो जाएगा, और आर टू का कितना आएगा रेजिस्टेंस 1 ओहम। ये समझ में आ गया? देन नेक्स्ट पॉइंट, रेजिस्टेंस ऑफ सिस्टम ऑफ रेजिस्टर्स। सो यू कैन सी हेयर, सो देर आर टू अप्रोचेस व्हेन वी अप्लाई दैट रेजिस्टर इन सर्किट। सो दिस इज द फर्स्ट वे, तो उसको हम कहते हैं रेजिस्टर्स इन सीरीज, कि यहाँ हम देख सकते हैं कि आर वन आर टू आर थ्री जो सीरीज में लगाए हैं एक दूसरे के पास में, तो उसको कहते हैं रेजिस्टेंस इन सीरीज। और दिस इन सेकेंड डायग्राम यू कैन सी कि आर वन आर टू आर थ्री पैरेलल में लगाए हैं, सो इसको कहते हैं रेजिस्टर्स इन पैरेलल। ये समझ में आ गया? हाँ देन हाउ वी कैन कैलकुलेट, द फॉर्मूला विल बी डिफरेंट। सो फर्स्ट वी विल सी रेजिस्टर्स इन सीरीज। सो यू कैन सी हेयर, जब वो रेजिस्टर सीरीज में होंगे तो वोल्टेज वो डिवाइड हो जाएगा, वोल्टेज डिवाइड हो जाएगा, और उसके लिए हमको ये फॉर्मूला लिखना पड़ेगा वी इज इक्वल टू V1 + V2 + V3। देन वी मतलब क्या, कि हमने वो ओहम्स लॉ देखा है, वी मतलब आई आर करंट एंड रेजिस्टेंस का मल्टीप्लीकेशन, तो वो हम फॉर्मूले में ऐड करेंगे, तो क्या बन जाएगा V1 इज इक्वल टू I इंटू आर वन। तो I तो हर सर्किट में कांस्टेंट है वैसा ही है, तो V2 इज इक्वल टू I इंटू आर टू, V3 इंटू I इंटू आर थ्री, तो वो उस इक्वेशन में डालेंगे तो क्या होगा कि आई आर इज इक्वल टू I इंटू आर वन प्लस आई इंटू आर टू प्लस आई इंटू आर थ्री। तो आई कॉमन निकालेंगे और कैंसिल करेंगे, तो जब रेजिस्टेंस सीरीज में होंगे तो उनकी वैल्यू कैसे हम फाइंड आउट कर सकते हैं, कि उस रेजिस्टेंस की एडिशन, यस और नो। यस तो जब रेजिस्टेंस सीरीज में होंगे तो हमको उस सर्किट का रेजिस्टेंस निकालना हो तो क्या करेंगे, हम उस रेजिस्टेंस की एडिशन करेंगे। सो दिस इज द वे, सम ऑफ द इंडिविजुअल रेजिस्टेंस इज इक्वल टू द रेजिस्टेंस ऑफ दैट सर्किट। सो सी दैट एग्जाम्पल, कि यहाँ क्या दिया है, एक रेजिस्टेंस दिया है 20 ओहम, रेजिस्टेंस दिया है 4 ओहम, देन पोटेंशियल डिफरेंस दिया है 6 वोल्ट, और क्या पूछा है कि उसका टोटल रेजिस्टेंस कितना होगा सर्किट का। तो वन बाय वन वी विल सी दैट, फर्स्ट क्या दिया है, रेजिस्टेंस दिया है 20 ओहम आर वन का, और दूसरे आर टू का कितना है 4 ओहम। तो टोटल सर्किट का रेजिस्टेंस कितना हो जाएगा, कि सीरीज में है तो एडिशन हो जाएगी दोनों रेजिस्टेंस की, यस और नो।
तो ये बन जाएगा 24 ओम, 20 प्लस 4, और पोटेंशियल डिफरेंस कितना है 6 वोल्ट. तो वो फॉर्मूले में ऐड करेंगे, विच फॉर्मूला, ओम्स लॉ, V इज इक्वल टू आई आर. तो उसका बन जाएगा, हमको अभी करंट निकालना है तो V डिवाइडेड बाय R. तो V है 6 वोल्ट, R है 24 वोल्ट, और वो डिवाइड कर दिया तो वो बन जाएगा 0.25, एंड यूनिट ऑफ करंट इज एम्पियर. तो ये समझ में आ गया फर्स्ट पार्ट. यस. देन नेक्स्ट दूसरा क्या पूछा है, रेजिस्टेंस कैलकुलेट कर दिया, दूसरा भी कैलकुलेट कर दिया हमने, करंट कितना फ्लो होगा. तीसरा पूछा है पोटेंशियल डिफरेंस अक्रॉस द इलेक्ट्रिक लैंप एंड करंट कंडक्टर. तो हमें उसके लिए इंडिविजुअल वोल्टेज कैलकुलेट करना पड़ेगा. तो पहले यहाँ है 20 ओम का रेजिस्टेंस और उसका करंट है 0.25 एम्पियर. तो पहले लैंप का वोल्टेज हो गया 5 वोल्ट और दूसरे लैंप में उधर रेजिस्टेंस है 4 वोल्ट और करंट सेम ही है 0.25, तो वहाँ हो गया 1 वोल्ट. देन जब हमको वोल्टेज निकालना हो तो पूरे सर्किट का तो क्या करेंगे, दोनों की एडिशन करेंगे, पहले लैंप की 5 वोल्ट और दूसरे लैंप की 1 वोल्ट. तो 5 प्लस 1 क्या हो जाएगा, 6 वोल्ट. तो पूरे सर्किट का जो पोटेंशियल डिफरेंस है वो 6 वोल्ट है और करंट कितना बहता है 0.25 एम्पियर. तो उनका डिवीजन कर दिया तो पूरे सर्किट का रेजिस्टेंस कितना हो जाएगा, 24 ओहम. समझ में आ गया है कि कैसे निकालते हैं हम सीरीज में रेजिस्टेंस वोल्टेज. अभी जब रेजिस्टर हम पैरेलल में कनेक्ट करते हैं तो कैसे निकालेंगे वोल्टेज करंट रेजिस्टेंस. सो सी इन दिस डायग्राम दैट रेजिस्टर्स आर कनेक्टेड इन पैरेलल विद द बैटरी. देन हाउ टू, व्हाट इज द फॉर्मूला. सो हेयर दैट करंट इज इक्वल टू I1 प्लस I2 प्लस I3. तो I1 I2 क्या है, वो हर एक रेजिस्टेंस के लिए है, कि मतलब I1 इज इक्वल टू V डिवाइडेड बाय R1, I2 इज V डिवाइडेड बाय R2, I3 इज V डिवाइडेड बाय I3. तो ये वैल्यू हमने पहले फॉर्मूला में सब्स्टिट्यूट कर दी तो क्या बन जाएगा, तो वो बन जाएगा V डिवाइडेड बाय R और पैरेलल सर्किट इज इक्वल टू V डिवाइडेड बाय R1, V डिवाइडेड बाय R2 प्लस V डिवाइडेड बाय R3. तो हम इधर से V कॉमन निकालेंगे लेफ्ट साइड से और राइट साइड से भी, वो कैंसिल हो जाएगा. तो क्या बन जाएगा, 1 डिवाइडेड बाय रेजिस्टेंस इन पैरेलल इज इक्वल टू 1 डिवाइडेड बाय R1 प्लस 1 डिवाइडेड बाय R2 प्लस 1 डिवाइडेड बाय R3. ये फॉर्मूला समझ में आ गया. हाँ. तो उस पर भी एक एग्जाम्पल है. कि क्या बोला है उन्होंने, रेजिस्टेंस ऑफ पैरेलल सर्किट इज इक्वल टू सम ऑफ रेसिप्रोकल ऑफ इंडिविजुअल रेजिस्टेंस. कि जो रेजिस्टेंस है वो हमें पैरेलल सर्किट में निकालना पड़ेगा, तो क्या होगा, रेजिस्टेंस ऑफ पैरेलल सर्किट इज इक्वल टू रेसिप्रोकल ऑफ इंडिविजुअल रेजिस्टेंस. सो सी दैट एग्जांपल, कि उन्होंने दिया है कि 3 रेजिस्टर्स है 5 ओहम, 10 ओहम और 13 ओहम के, और उसको बैटरी लगाई है 12 वोल्ट, मतलब दिस इज द पोटेंशियल डिफरेंस.
तो उन्होंने सेम बोला है कि करंट कितना बहेगा हर एक रजिस्टर के साथ। तो पहले हम देखेंगे करंट कैसे निकालते हैं। तो पहले क्या क्या दिया है, R1 इज इक्वल टू 5 ओहम, R2 इज इक्वल टू 10, R3 इज इक्वल टू 13, देन पोटेंशियल डिफरेंस इज 12 वोल्ट। नाउ वी नो दैट फॉर्मूला। सो व्हाट इज द फॉर्मूला? I इज इक्वल टू V डिवाइडेड बाय R। तो हमने पहला रेजिस्टेंस डाला है इधर 5 वोल्ट, और वोल्ट कितना है वो कॉमन है 12 वोल्ट। तो पहले रेजिस्टेंस का करंट आया 2.4 एम्पियर। देन दूसरे रेजिस्टेंस का करंट, सो दूसरा रेजिस्टेंस है 10 ओहम, तो 12 डिवाइडेड बाय 10 ये हो गया 1.2 एम्पियर। देन तीसरे रेजिस्टेंस का करंट I3, तो यहाँ रेजिस्टेंस है 30, सो 12 डिवाइडेड बाय 30 ये हो गया 0.4 एम्पियर। अभी ये हो गए इंडिविजुअल सर्किट के करंट, पर टोटल सर्किट का करंट हमको ऐड करना निकालना हो तो क्या करेंगे हम, वो करंट का एडिशन कर देंगे। तो कितना हो जाएगा, 2.4 प्लस 1.2 प्लस 0.4, तो पूरे सर्किट का करंट हो जाएगा 4 एम्पियर। ये समझ में आया? हाँ। देन हमें पूरे सर्किट का रेजिस्टेंस कितना है वो निकालना है। तो वो ये फॉर्मूला है, 1 डिवाइडेड बाय रेजिस्टेंस इन पैरेलल इज इक्वल टू 1 डिवाइडेड बाय R1 प्लस 1 डिवाइडेड बाय R2 प्लस 1 डिवाइडेड बाय R3। तो R1 है 5, R2 है 10 और R3 है 30। तो उनका जब एडिशन कर दिया तो वो हो जाएगा 1 डिवाइडेड बाय 3। पर वो जो रेजिस्टेंस है वो रेसिप्रोकल है, मतलब 1 डिवाइडेड बाय 3 का रेसिप्रोकल करना पड़ेगा, तो वो हो जाएगा 3 ओहम। समझ में आ गया? देन सेकेंड एग्जाम्पल, इन दैट दे हैव गिवन 5 रेजिस्टेंस R1 टू R5 और पोटेंशियल डिफरेंस है 12 वोल्ट, और क्या निकालने को बोला है कि टोटल रेजिस्टेंस ऑफ द सर्किट एंड टोटल करंट ऑफ द सर्किट। सो सेम क्या करेंगे, पहले जो इंडिविजुअल सर्किट है उसका पहले निकालेंगे और उसके बाद में उसका एडिशन करेंगे। तो फर्स्ट उन्होंने बोले कि रेजिस्टेंस निकालना है, तो रेजिस्टेंस कैसे निकालेंगे? वी नो दैट फॉर्मूला ऑफ रेजिस्टेंस, 1 डिवाइडेड बाय R इज इक्वल टू 1 डिवाइडेड बाय R1 प्लस R2 प्लस R3 प्लस R4 प्लस R5, लाइक दैट। बट यहाँ देखो डायग्राम में ये दोनों सर्किट अलग अलग है, तो पहले हम क्या करना होगा कि जब रेजिस्टेंस निकालना हो तो पहले 1 डिवाइडेड बाय R1 और 1 डिवाइडेड बाय R2 का निकालना पड़ेगा। तो R1 क्या है, इन दिस एग्जाम्पल R1 इज 10, तो उन्होंने पहले 1 डिवाइडेड बाय 10 प्लस R2 है 40, सो 1 डिवाइडेड बाय 40, तो उसका रेजिस्टेंस निकाला है, तो वो क्या आएगा, आया 5 डिवाइडेड बाय 40। यस यस, तो 5 डिवाइडेड बाय 40 जब हम उसका रेसिप्रोकल करेंगे तो वो बन जाएगा 8 ओहम, ये पहले सर्किट का। देन दूसरे सर्किट का यहाँ यूज किए हैं R3, R4, R5, तो R3 है 30, R4 है 20, R5 है 60, तो उनका एडिशन कर दिया तो वो बन जाएगा 6 डिवाइडेड बाय 60, मतलब 1 डिवाइडेड बाय 10, तो उसका रेसिप्रोकल करेंगे तो वो बन जाएगा 10 ओहम। अभी हमको पूरे सर्किट का रेजिस्टेंस निकालना है, तो इन दोनों का एडिशन होगा, पहले सर्किट का और दूसरे सर्किट का। पहले सर्किट का रेजिस्टेंस है 8 ओहम और दूसरे का कितना है 10 ओहम, तो वो बन जाएगा 18 ओहम। ये समझ में आया रेजिस्टेंस कैसे निकाला है पूरे सर्किट का? हाँ। अभी सेकेंड में करंट निकालने को बोला है, तो करंट कैसे निकालेंगे?
सेम ओम लॉ का फॉर्मूला, V इज इक्वल टू आई आर, देन I इज इक्वल टू V डिवाइडेड बाय R. तो वोल्टेज कितना है 12, और टोटल सर्किट का रेजिस्टेंस कितना है 18 है. तो 12 डिवाइडेड बाय 18 तो वो हो गया 0.67 एम्पियर. ये समझ में आ गया? हाँ. So in this way we can find out the resistance in series and parallel. Then there are some examples they have given, some questions they have asked of a series and parallel, Ohm's law. Based on that you can solve that. Then next point is heating effect of electric current. So from where we get electrical energy? So in circuit, from battery or cell we are getting electrical energy. So battery mein kya hota hai? So in that battery chemical reaction happens. Ki us jo battery hoti hai, cells hote hai, usme दो टर्मिनल होते हैं, एक होता है पॉजिटिव और एक होता है नेगेटिव. तो उससे इलेक्ट्रॉन्स फ्लो हो जाते हैं और करंट फ्लो होता है. So you can see here example. So this is the circuit in which current is flowing. So here there is voltmeter that is connected in a parallel, ammeter is connected in series, there is a resistance, there is one switch, there is one battery. And here we can apply Ohm's law, V is equal to IR. और I इज इक्वल टू V डिवाइडेड बाय R. तो जब हीट जनरेट होता है तो उसका ओम्स लॉ चेंज होता है, दैट व्हेन वी हैव टू फाइंड आउट द हीट देन इट्स फॉर्मूला बिकम आई स्क्वेयर आर टी. सो दिस यू हैव टू रिमेंबर ऑल्सो. इन सम एग्जाम्पल्स दे विल आस्क हाउ वी कैन कॉम्प्यूट हीट जनरेटेड इन इलेक्ट्रिक सर्किट. सो we can use this formula I square RT. So this is known as Joule's law of heating. So we see that examples based on this. So in this example what they have given, they have given electric iron. So that consumes 840 watt at the maximum rate and 360 watt when heating at the minimum. The voltage is 220 volt. What are the current and resistance at each case? कि उन्होंने iron के दो cases बोले हैं कि जब heating maximum पे होता है तो 840 कंज्यूम करती है, और कम होता है हीटिंग तो 360 कंज्यूम करती है. तो हमको करंट निकालने को बोला है. सो देयर इज फॉर्मूला. व्हाट इज द फॉर्मूला? पावर इज इक्वल टू वी इंटू आई. तो ये क्या बन जाएगा? करंट क्या बन जाएगा? करंट इज इक्वल टू पावर डिवाइडेड बाय होल्ट. तो क्या दिया है पहले कंडीशन में? पावर है 840 और जो पोटेंशियल डिफरेंस है वो है 220. तो कितना आया करंट? कितना हो गया? 3.82 एम्पियर जब डिवीजन किया तो. और हमको क्या निकालना है? रेजिस्टेंस भी निकालना है. तो रेजिस्टेंस निकालने के लिए फिर हम ओम्स लॉ यूज करेंगे, R =
इक्वल टू वी डिवाइडेड बाय आई, तो वी है 220, आई है 3.82, तो रेजिस्टेंस आ जाएगा 57.60 ओम। तो ये हुआ है फर्स्ट केस, ये समझ में आ गया। सेकेंड केस में क्या किया है कि वो मिनिमम रेट के लिए निकाला है, तो यहाँ जो पावर है वो है 360 और जो पोटेंशियल डिफरेंस वो सेम ही है 220, तो उसका डिवीजन किया तो यहाँ करंट आ गया 1.64 एम्पियर करंट आ गया। फिर रेजिस्टेंस भी निकालना है, तो उसके लिए सेम ओम्स लॉ, आर इज इक्वल टू वी डिवाइडेड बाय आई, तो 220 डिवाइडेड बाय 1.64, तो उसका डिवीजन आ गया 134.15 ओम। तो ये समझ में आ गया कैसे निकाला है। सो न्यू फॉर्मूला यू हैव टू रिमेंबर, आई इज इक्वल टू पी डिवाइड बाय वी और पावर इज इक्वल टू वी इनटू आई। यस यस। देन सेकेंड एग्जांपल इन दैट दे हैव आस्क्ड व्हाट इज द पोटेंशियल डिफरेंस अक्रॉस द रेजिस्टर्स जब वो सर्किट 100 जूल हीट प्रोड्यूस करेगा और उसमें 4 ओहम रेजिस्टेंस है। और पहले हम क्या क्या दिया है वो लिखेंगे, हीट है वो है 100 जूल्स, रेजिस्टेंस है 4 ओहम, टाइम है 1 सेकेंड और हमको पोटेंशियल डिफरेंस निकालना है वी। तो वी नो दैट फॉर्मूला, सो व्हाट इज दैट फॉर्मूला of heat, heat formula we have seen na? H is equal to I square RT, तो उसका ही हम conversion करेंगे उस formula का, तो वो बन जाएगा I is equal to under root of H divided by RT, तो उसमें value डालेंगे H 100 joule, then resistance 4 ohm, देन टाइम 1 सेकेंड, तो वो निकालेंगे तो क्या हो जाएगा 100 डिवाइडेड बाय 4, तो हो जाएगा 25, सो अंडर रूट ऑफ 25 इज 5 एम्पियर। ये समझ में आया कैसे निकाला है वो करंट। देन हमें करंट नहीं निकालना है, हमको पोटेंशियल डिफरेंस निकालना है, तो पोटेंशियल डिफरेंस निकालने के लिए पहले करंट चाहिए, क्योंकि ओम्स लॉ में तो जो पोटेंशियल डिफरेंस है वो मल्टीप्लिकेशन है करंट और रेजिस्टेंस का, तो रेजिस्टेंस पता है, अभी करंट भी निकाला तो दोनों का मल्टीप्लिकेशन करेंगे, करंट है 5 एम्पियर और रेजिस्टेंस है 4 ओम, तो पोटेंशियल डिफरेंस आएगा 20 वोल्ट। समझा? सो दिस ऑल द एग्जांपल्स आर बेस्ड ऑन द formulas, so you have to remember Ohm's law. Then there is another powers formula is there, heat formula is there. When you remember that three formula, you can solve all the examples. Then next point is practical application of heating effect of electric current. So you can see here, when that bulb is glow, in that bulb there is a filament. That filament become bright and through that filament heat is generated and it becomes hot and it emits light. And that filament melting point is very high, so it will not melt at the high temperature also. So its melting point is around 3380 degrees Celsius. So it will not melt at the high point also, high temperature. Also it is supported by some insulating material.
Then we can take another practical example in circuit. So in circuit there is fuse, every circuit having fuse, and in that circuit there are different wires are used, aluminium, copper, iron, lead, like that. And around that wires, that alloys are used around that wires. And when the dead temperature of fuse wire increases beyond the limit, then in that fuse wire melts and it breaks the circuit and it avoids from damaging our electric equipments. Have you know that कि हर एक सर्किट में फ्यूज होता है, और जब इलेक्ट्रिक वायर गर्म हो जाती है तो क्या होता है, पहले फ्यूज उड़ जाता है. तो फ्यूज उड़ जाने से हमारे इलेक्ट्रिकल जो इक्विपमेंट है वो बच जाते हैं. तो जब फ्यूज चला नहीं जाएगा तो क्या हो जाएगा, हमारे जो इलेक्ट्रिक इक्विपमेंट है वो खराब हो जाएगी. सो वी कैन सी दैट प्रैक्टिकल एग्जाम्पल, हर एक घर में एमसीबी होता है कि नहीं, हैव यू नो दैट? यस. तो वो ट्रिप हो जाता है जब वायर हमारे गर्म हो जाती है, कुछ प्रॉब्लम आ जाते, तो लाइट जब कम होती है इलेक्ट्रिसिटी, तो ऑटोमेटिकली वो एमसीबी ट्रिप हो जाता है. सो इन दैट सेम प्रैक्टिकल एग्जाम्पल वी कैन सी हीटिंग इफेक्ट. देन इलेक्ट्रिकल पावर, इलेक्ट्रिक पावर, व्हाट इज इलेक्ट्रिक पावर, हाउ वी कैन कैलकुलेट दैट? सो इलेक्ट्रिक पावर इज रेट ऑफ कंजम्पशन ऑफ एनर्जी, कि हम कितना पावर घर में कंज्यूम करते हैं. तो उसके लिए फॉर्मूला है पावर इज इक्वल टू वी इंटू आई. तो हमें पता है वी के कैसे निकालते हैं, ओम के लॉ से वी इज इक्वल टू आई आर. तो पावर क्या बन जाएगा, आई स्क्वेयर बाय आर. और जब करंट दिया होता है तो हम पावर के लिए आई स्क्वेयर आर यूज करेंगे, जब वोल्ट दिया होता है पोटेंशियल डिफरेंस तो ये फॉर्मूला यूज करेंगे वी स्क्वेयर आर. तो इसका पावर का यूनिट क्या है, वैट. तो वन वैट मतलब कितना हो गया, वन वैट इज इक्वल टू वन वोल्ट एम्पियर. तो ये वन वैट बहुत छोटा है. तो हमारे घर में जब हम इलेक्ट्रिसिटी कंज्यूम करते हैं तो वो कैसे होती है, 1 kW/h. तो उसको हम कन्वर्ट कैसे करेंगे, कि 1 W = 1000 W एंड 1 hour = 3600 seconds. यस और नो? यस. एक घंटे में उतने ही सेकंड होते हैं ना, एक मिनट में 60 seconds और एक घंटे में 60 minutes होते हैं. तो 60 × 60 = 3600. तो इसका मल्टीप्लिकेशन करेंगे तो 3.6 × 10⁶ वैट सेकेंड्स आ जाएंगे. तो वैट सेकेंड मतलब जूल. तो 1 kW/h = 3.6 × 10⁶ जूल. हम वैट सेकेंड भी बोल सकते हैं और उसको शॉर्ट में जूल भी बोल सकते हैं. जूल इज इक्वल टू 1 J = 1 W/s. ये समझ में आ गया? तो उसके ऊपर एग्जांपल है पावर कैसे निकालेंगे. तो पावर के लिए इधर पोटेंशियल डिफरेंस दिया है 220, करंट दिया है 0.50 A. तो पावर इस दोनों की मल्टीप्लिकेशन है, तो मल्टीप्लिकेशन कर दिया तो 220 के हाफ आ जाएगा वो 1110 जूल पर सेकेंड. और मैंने पहले बोला जूल पर सेकेंड मतलब क्या है, वैट. तो पावर कितना आ गया, 110 W. समझ में आ गया, वेरी सिंपल. देन सेकेंड एग्जाम्पल, कि यहाँ फ्रिज का एग्जाम्पल दिया है, एन इलेक्ट्रिकल रेफ्रिजरेटर हैविंग पावर 400 W एंड दैट ऑपरेटेड फॉर 8 hours per day. देन व्हाट इज द कॉस्ट ऑफ एनर्जी इज कंज्यूम इन 30 days एट
₹3 पर किलोवाट आवर। तो पहले क्या करना पड़ेगा हमको कि टोटल एनर्जी कितनी कंज्यूम हुई है वो निकालना पड़ेगा। तो वो कैसे निकालेंगे कि जितनी पावर यूज की है 400 वाट, तो वो 1 घंटे के लिए है। तो हमें, हमने फ्रिज तो 8 घंटे यूज किया है, सो 8 घंटे से मल्टीप्लाई करेंगे और टोटल कितना यूज किया है डेज, 30 डेज यूज किया है पूरा महीना। तो इन तीनों का मल्टीप्लीकेशन करेंगे तो वो क्या हो जाएगा, 96,000। पर वो क्या है, वैट आवर है, तो हम उसको किलो वैट आवर में कन्वर्ट करेंगे। तो 1000 से डिवाइड करेंगे तो क्या बन जाएगा, वो 96 किलो वैट आवर। अभी कितना बिल हुआ वो भी निकालना है, तो 1 किलो वैट आवर के लिए ₹3 है, तो 96 किलो वैट आवर के लिए ₹288 होंगे बिल। ये समझ में आया? हाँ। So this is the end of the electricity chapter. So this is the brief summary what we have learned. That is electric current, मतलब कि flow of electrons and direction of current is opposite of direction of flow of electrons. SI unit current का ampere होता है. Then we have seen potential difference. So that is measured in volts. Then resistance we have seen, Ohm's law, R is equal to V divided by I. तो इसका यूनिट है ओहम। देन ओहम्स लॉ का स्टेटमेंट, द पोटेंशियल डिफरेंस अक्रॉस द एंड ऑफ द रेजिस्टर इज डायरेक्टली प्रोपोर्शनल टू द करंट फ्लोइंग थ्रू इट प्रोवाइडेड टेम्परेचर रिमेन्स द सेम। देन रेजिस्टेंस ऑफ दैट करंट इज डायरेक्टली प्रोपोर्शनल टू द लेंथ, देन इनवर्सली प्रोपोर्शनल टू द क्रॉस सेक्शन एरिया एंड ऑल्सो डिपेंड ऑन द मटेरियल ऑफ दैट कंडक्टर। देन वी हैव सीन दैट रेजिस्टिविटी फॉर्म्यूला रो। देन वी हैव सीन रेजिस्टेंस इक्विवेलेंस, दैट इज रेजिस्टेंस इन सीरीज एंड रेजिस्टेंस इन पैरेलल। तो सीरीज में जब रेजिस्टेंस है तो उनको निकालने के लिए हम उस इंडिविजुअल रेजिस्टेंस का एडिशन करते हैं, और जब रेजिस्टर्स पैरेलल में होंगे तो उनको निकालने के लिए फॉर्मूला है रेसिप्रोकल्स, 1 डिवाइडेड बाय RP इज इक्वल टू 1 डिवाइडेड बाय R1 प्लस 1 डिवाइडेड बाय R2 प्लस 1 डिवाइडेड बाय R3। देन इलेक्ट्रिकल एनर्जी, सो इलेक्ट्रिकल एनर्जी W इज इक्वल टू मल्टीप्लीकेशन ऑफ पोटेंशियल डिफरेंस इंटू करंट इंटू टाइम, that is W is equal to V into I into T. So unit of that power is W. Then lastly we have seen that conversion of 1 kilowatt hour is equal to 3.6 into 10 raised to 6 joules. So in this way we have finished this chapter. So now can you tell some answers of this exercise? Yes. So what is the answer of first question? Read it carefully. Twenty-five. How you have calculated this?
they are connected in parallel. So 1 upon r1 plus 1 upon r2 plus 1 upon r3 plus 1 upon r4 plus 1 upon r5. Okay, very good. Next, which of the following terms does not represent electrical power in the circuit? I think B, IR square. IR square B. Yes, very good. Third, electric football having potential difference 220, power is 100 watt. When it will operate at 110 volt, then what will be the power? गुड. तो क्या होगा यहाँ, जब पोटेंशियल डिफरेंस 220 है तो 100 है, तो हाफ कर दिया पोटेंशियल डिफरेंस, तो पावर भी हाफ हो जाएगी ना. तो 50 होगा या 25 होगा? तो पहले हमको करंट निकालना पड़ेगा इस सर्किट में, कितना करंट होगा और उससे हम निकालेंगे. तो कितना आया? 25 वाट. हाँ, ओके. देन फोर्थ वन, two conducting wires of the same material of equal length, equal diameter, connected in series and then parallel, then ratio of heat produced in series and parallel. Kya aega ratio? One is to four. Very good. तो सीरीज में सेम ही रहेगा, और जो पैरेलल में ऐड करेंगे तो हर एक सर्किट का हीट बन जाएगा, तो वो हो जाएगा 1/4. गुड. देन वोल्टामीटर कैसे हम कनेक्ट करते हैं सर्किट को? हाउ वोल्टामीटर इज कनेक्टेड? इन सीरीज सीरीज में नहीं करते ना, पैरेलल में करते हैं. सो लाइक दिस देयर आर फ्यू क्वेश्चंस आर देयर वी हैव टू सॉल्व दैट. एनी डाउट इन दिस चैप्टर? नो. ओके, देन वी विल स्टॉप हियर. ओके.